फ्रेंड्स, किचन क्वीन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे घरेलू चीज़ों से खांसी का नुस्खा जो 100% एकदम कारगर है। आइए देखते हैं हमें क्या क्या चीज़ लगते हैं। हमने अदरक का टुकड़ा लिया है, देख सकते हैं। ये हमने तुलसी पत्ता ले रखा है। ये हमने शहद लिया है, इसे हम छोटे छोटे टुकड़े में कट कर लिए हैं। और ये हमारी खल है, आप खल में भी कूट सकते हैं। खल आपके पास नहीं है तो आप मिक्सी में भी कूट सकते हैं। मिक्सी में भी आप ग्राइंड करके आप इसका तो ये हमारा है जो आप हमारा तुलसी है, हमने तुलसी दे दिया है। इसे अच्छे से इसे कूट लेंगे। हम इसे अब कूट लेते हैं। ये बहुत ही एकदम कारगर है। हाँ, 100% ये कारगर है, क्योंकि हमने जब भी हमारे बच्चे को खांसी जुकाम या बलगम कफ जमा हो जाता है, वो बलगम नहीं निकल पाता है, आप इसे 3-4 बार ज़रूर पिलाएं बना के। बच्चे का खांसी इतनी जल्दी ख़त्म होती है कि जितना जल्दी दवाई नहीं उनमें सूट होगा, इतना जल्दी ये सूट होता है। तो आप इसे बनाइए घर पे। इस सभी के किचन में अवेलेबल है। तुलसी के पत्ते सभी के आंगन में अवेलेबल होती है। तो आप पहले बनाकर, बच्चे हो बड़े हो, अगर ज़्यादा पुराना सर्दी जुकाम हो गया है तो आप 3-4 बार दें इसे। और आप पहले देख सकते हैं ये हमारा तुलसी और अदरक अच्छे से कूट गए हैं। अब इसमें हम इसे छन्नी से सभी को छान लेंगे, देख सकते हैं। देखिए हमारा जूस निकल गया है अदरक और तुलसी पत्ते की। अब इसमें हम शहद डालेंगे, जो हमने शहद लिया था 2-3 चम्मच शहद को दे देंगे। हमने 2-3 चम्मच शहद दे दिए हैं, देख सकते हैं। अब इसमें हम गरम करेंगे, देख सकते हैं। अब इसे हम गरम कर रहे हैं। थोड़ी सी इसे हमें गरम करनी पड़ेगी। अगर गरम हो जाए तो आप बच्चे को थोड़ा थोड़ा गरम में ही पिलाएं। और पिलाने के बाद बच्चे को या बड़े हो जो भी है, इसकी पिलाने के बाद आप पानी ना पिए। पानी पीने के बाद ये काम नहीं करती है। देखिए हमारे ये शहद मेल्ट हो गया है इसी में। और गरम गरम ही आप पिलाएं बच्चे को या बड़े हो जो भी है, गरम गरम ही पिए। आपकी खांसी अगर ज़्यादा हेवी है तो आप 1 हफ्ते तक लें। अगर थोड़ी दिन में अगर खांसी हुआ है, बलगम नहीं निकल रहा है, तो आपके पीने के बाद बलगम भी निकलने लगते हैं और खांसी भी अच्छे से ख़त्म हो जाती है, जुकाम भी ख़त्म हो जाते हैं। तो आप घर में अच्छे से इसे तैयार करके बच्चे को पिलाएं। अगर हमारा नुस्खा अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। कमेंट करके ज़रूर आप बताएं कि ये आपको नुस्खा कैसा लगा, क्योंकि हमने बच्चे को पिलाया है तो मुझे इसके बारे में 100% श्योर हूँ कि बिल्कुल कारगर है। 100% ये कारगर है। तो आप भी बनाइए, बच्चे को पिलाइए या बड़े को है। दवाई ना देके आप ये घर का नुस्खा ज़रूर आप इस्तेमाल करें।